हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम देखेंगे कि एसिड्स मेटल के साथ कैसे रिएक्ट करते हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। इसमें एसिड है, HCl एसिड है, डाइल्यूटेड है और इसमें सोप सॉल्यूशन है। यह है मैग्नीशियम रिबन। मैग्नीशियम मेटल जो है उसका रिबन है, तो इसके टुकड़े काट के हम रिएक्ट करवाएंगे और फिर देखेंगे कि क्या रिएक्शन होती है। ये मेटल के टुकड़े हैं, मैग्नीशियम मेटल के टुकड़े हैं। इन टुकड़ों को मैं इस एसिड में डालूँगा। और गैस ट्रांसफ़र करने के लिए हमारे पास दो ये ग्लास ट्यूब्स हैं। मैं ये मैग्नीशियम मेटल जो है ये डालता हूँ इसमें एसिड में, और देखना तुरंत रिएक्शन शुरू हो जाएगी। ये देखिए कितनी तेज़ी से रिएक्शन शुरू हो गई, और ये हमने इसको डाल दिया और बुलबुले निकलने शुरू हो गए। ये हाइड्रोजन गैस निकल रही है, और इस हाइड्रोजन को टेस्ट करने के लिए हम जला के देखेंगे इसको। पॉप साउंड प्रोड्यूस होगी। वाओ भाई मजा आया। ठीक है, देखिए कितनी तेज़ी से बुलबुले निकल रहे हैं, कितनी तेज़ी से रिएक्शन हो रहा है, और हाइड्रोजन निकल रही है। वाओ, ये बर्न कर रही है। ये रिएक्शन हो रही है एसिड और मैग्नीशियम मेटल के बीच। हाइड्रोजन गैस रिलीज़ होकर इधर आ रही है, और ये जो सोप सॉल्यूशन है इसके कारण ये बबल्स बन रहे हैं जो कि हाइड्रोजन के हैं। और अभी मैं इसको बर्न करके फिर दिखाता हूँ आपको। पॉप साउंड प्रोड्यूस होगी। वाओ, और ये बर्न भी कर रही है अच्छे से। मज़ेदार रिएक्शन है। ये देखो रिएक्ट कर गए सारे। इसको हटा देता हूँ। एसिड इसमें ज़्यादा है तो जो मेटल है वो सारा घुल गया, पूरा रिएक्शन कंप्लीट हो गया। हाइड्रोजन गैस जितनी निकलनी थी वो निकल चुकी। अब रिएक्शन नहीं हो रही क्योंकि मेटल सारा घुल चुका है इसके अंदर।